पहले महाराष्ट्र में हमने जो बातें सामने लाई उस बारे में निर्णय होने दो। 1 नवंबर को ऑल पार्टी, सभी पार्टियों का एक साथ मिलकर एक विराट मोर्चा हम चुनाव आयोग के खिलाफ निकालेंगे। हम दिल्ली को हमारी ताकत दिखाएंगे, चुनाव आयोग को बताएंगे कि महाराष्ट्र की जनता आपसे खुश नहीं है, आपके ऊपर विश्वास नहीं है। हमने जो मुद्दे निकाले हैं उसके ऊपर आपको निर्णय लेना पड़ेगा। जिस तरह से वोटर लिस्ट में बोगस मतदाताओं की सूची आप डाल रहे हो लाखों की संख्या में, ये कौन सी डेमोक्रेसी है? तो हमारी लड़ाई महाराष्ट्र में जारी है। 1 नवंबर को ऑल पार्टी मोर्चा हम निकालेंगे और बाद में आप देखिए क्या होता है।